बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैर वाफियत से होंगे। मैं आपका अपना भाई मोहम्मद सईद, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मलिक सईद ऑटो। आज की न्यू वीडियो में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आप देख सकते हैं ये 20 मॉडल CD70 है। आप ये आवाज सुनिएगा, आप देखें ये जो टक टक छन छन की आवाज आ रही है। अब ये जो आवाज आ रही है, अब ये आवाज बंद करनी है। ये जो आवाज थी ये थी टाइमिंग चेन की। आपको दिखाता हूँ ये टाइमिंग चेन क्यों आवाज करती है और क्यों खराब हो जाती है। ये कितने किलोमीटर तक टाइमिंग चेन आवाज नहीं करनी चाहिए, और आपको दिखाता हूँ टाइमिंग चेन कौन सी होती है और कैसे तब्दील करते हैं। आप देख सकते हैं ये 10 नंबर का टी-हैंडल है। 10 नंबर के टी-हैंडल की मदद से ये टाइमिंग चेन डालने के लिए मैग्नेट टापा, मैग्नेट प्लेट, गियर लीवर, ये गोल डब्बी या रोलर बोल्ट ये खोलना पड़ता है। अब ये 10 के टी-हैंडल की मदद से और ये गियर लीवर खोल लिया, और ये गियर लीवर का नट गियर लीवर के साथ लगा रहा हूँ। ये 8 नंबर का टी-हैंडल है। 8 नंबर के टी-हैंडल की मदद से ये मैग्नेट टापे के 3 बोल्ट होते हैं, ये खोल रहा हूँ। ये मैग्नेट टापा खोल लिया। आप देख सकते हैं ये मैग्नेट पत्ती है, ये मैग्नेट के ऊपर लगाऊंगा बिल्कुल इसी तरह, आप देख सकते हैं। और इस जगह पर लगाकर 14 नंबर पाने की मदद से ये मैग्नेट का नट खोल रहा हूँ। आप देख सकते हैं ये 14 नंबर का नट खुल गया, आपको दिखाता हूँ। और ये 14 नंबर का नट है, ये मैग्नेट पुलर है, इससे ये मैग्नेट बाहर निकलता है। अब इसकी उल्टी चोरी होती है। टाइट तो इस तरह होना था, ये इस तरफ टाइट होगा, आप देख सकते हैं। टाइट कर रहा हूं। अब ये किल्ली इसके अंदर डालूंगा और हाथ से इसको खोलूंगा। ये जैसे टाइट करूंगा मैग्नेट खुद ब खुद बाहर आ जाएगा। आप देख सकते हैं ये मैग्नेट खुद ब खुद बाहर आ गया। अब इसको खोल रहा हूं मैग्नेट पुलर को। ये गोल डब्बी खोल लिया। ये मैग्नेट प्लेट है, मैग्नेट प्लेट के ये वाले नट खोलने हैं, एक ऊपर वाला और एक नीचे वाला। पहले टी-हैंडल की मदद से इनको थोड़ी सी चोट लगाऊंगा। ये चोट लगाने का फायदा ये होता है ये आसानी खुलते हैं। आप देख सकते हैं ये मोटी बिट है और ये बिट लगाने का औजार है, इसके साथ ये बिट लगाई है। चला ये ऊपर वाला खुल गया, आप देख सकते हैं। अब ये नीचे वाला खोल रहा हूं। और ये नीचे वाला पेच खोल लिया है जो इसका मैग्नेट प्लेट के अंदर लगा होता है। एक मुआ का पेचकस है, ये एक मुआ पेचकस की मदद से ये मैग्नेट प्लेट बाहर निकाल रहा हूं। ये मैग्नेट प्लेट बाहर निकाल ली है। आपको दिखाता हूँ कौन सी टाइमिंग चेन होती है। आप देख सकते हैं ये 4 मुआ पेचकस लगा है। ये 8 के टी-हैंडल की मदद से ये टाइमिंग गरारी के 2 नट हैं, ये इनको खोलने लगा हूँ। एक और ये दूसरा, ये दोनों खुल गए हैं। ये पहले टी-हैंडल की मदद से खोले हैं, अब हाथ से खोल रहा हूँ इनको। ये एक खोल लिया, आप देख सकते हैं। और ये दूसरा नट खुल गया 8 नंबर का। आप देख सकते हैं ये 14 नंबर गोटी है। गोटी राड की मदद से ये नीचे जो टाइमिंग किल्ली है, टाइमिंग किल्ली का नीचे नट होता है 14 नंबर का, ये खोल रहा हूं। ये खोल लिया और ये इसकी टाइमिंग किल्ली है और ये टाइमिंग का स्प्रिंग है। एक मुआ पेचकस की मदद से ये टाइमिंग गरारी बाहर निकाल रहा हूँ। आप देख सकते हैं ये बाहर निकाल लिया। ये 10 नंबर का टी-हैंडल है। 10 नंबर टी-हैंडल की मदद से ये रूलर रबड़ का बोल्ट है, ये खोल रहा हूँ। आप देख सकते हैं ये रूलर रबड़ बोल्ट ये खोल लिया, बाहर निकाल लिया। ये छोटा रोलर रबड़ है, ये बाहर निकाली, आप देख सकते हैं।
ये जो टाइमिंग चेन है, अब इसको बाहर निकालने लगा हूँ। ये 4 मुआ पेचकस है, ये 4 मुआ पेचकस बड़े रूलर रबड़ के ऊपर लगाया है। ये बड़ा रूलर रबड़ है और ये टाइमिंग चेन है। ये टाइमिंग चेन ढीली हो जाती है, जिसकी वजह से ये आवाज करना शुरू कर देती है। ये ढीली का जो मेन प्रॉब्लम होता है वो हमारी अपनी खुद गफलत होती है। ये आप ऑयल चेंज टाइम पर नहीं करवाते, जिसकी वजह से ये टाइमिंग चेन आवाज करने लग जाती है। देख सकते हैं ये रूलर रबड़ भी बिल्कुल फ्रेश पड़े हैं दोनों, और ये टाइमिंग चेन भी न्यू पड़ी है। ये भी क्राउन लिफान की है और मैं भी क्राउन लिफान की डाल रहा हूँ। इसकी एक वजह है, इसकी जो मेन वजह है वो क्या है मैं आपको बताता हूँ। इसकी जो मेन वजह है, एक होती है मुकम्मल सेट वाली, जिसके रूलर भी इकट्ठे होते हैं, टाइमिंग चेन भी इकट्ठी होती है, वो बहुत जल्द आवाज कर देती है। मैं अकेली डाल रहा हूँ, अब इंशाल्लाह आवाज नहीं करेगी। ये तकरीबन इंशाल्लाह 2.5 से 3 साल चल जाएगी ये वाली टाइमिंग चेन, अगर इसका ऑयल टाइम पर चेंज होता रहेगा तो। अब ये टाइमिंग चेन इसके अंदर डालने लगा हूँ, आपको दिखाता हूँ किस तरीके से डालनी है। मैं एक इंशाल्लाह ऐसे तरीके से डालूंगा जिससे ये टाइमिंग चेन जल्दी आवाज नहीं करेगी। आप देख सकते हैं जो सीडी होती है 72 नंबर सिलेंडर की, ये 72 नंबर सिलेंडर है। सीडी के अंदर 82 नंबर की चेन डलती है। अब ये टाइमिंग चेन खोल रहा हूँ, आप देख सकते हैं, और ये टाइमिंग चेन बाहर निकाल ली है। आपको दिखाता हूँ ये टाइमिंग चेन क्यों आवाज करती है। ये एक मुआ पेचकस है, फैसला आपने खुद करना है। ये न्यू टाइमिंग चेन इसके ऊपर लगा रहा हूँ, और ये पुरानी टाइमिंग चेन है। जो पुरानी टाइमिंग चेन होगी और ढीली हो जाती है, जिसकी वजह से पुरानी टाइमिंग चेन बड़ी होगी और न्यू वाली छोटी होगी। आपने चेक करना है, ये बिल्कुल बराबर है। आप देख सकते हैं जो इस साइड की टाइमिंग चेन है वो बड़ी लग रही है, और जो न्यू टाइमिंग चेन है लिफान की वो छोटी लग रही है। आपने खुद नोट कर लिया होगा। अब ये पुरानी टाइमिंग चेन है और ये न्यू टाइमिंग चेन है। न्यू टाइमिंग चेन आप देख सकते हैं बिल्कुल इसी तरह डालनी है। ये टाइमिंग चेन को इस तरफ पकड़कर अब इसके अंदर डालेंगे। आप देख सकते हैं किस तरह डाल रहा हूं। ये इस तरफ भी आ गई है एल पंप गरारी के ऊपर। अब इसको हाथ से खींचकर, और जो ये राड वाली गरारी है इसके ऊपर ये टाइमिंग चेन लगा रहा हूं। अब ये जो टाइमिंग चेन है, अब इसके ऊपर ये एक्सल के ऊपर इसलिए फिट की है कि ये टाइमिंग चेन गिर ना जाए। ये रोलर रबड़ है क्राउन लिफान के, ये दोनों रोलर रबड़ हैं, एक ये बड़े वाला है और ये छोटे वाला है। ये जो बड़े वाले हैं आप देख सकते हैं ये क्राउन लिफान के। अब इसके अंदर डालूंगा, ये बिल्कुल इसी तरह डालना है। आप देख सकते हैं इसी तरह आसानी ये फिट होगा। टी हैंडल के साथ इसको अंदर दबाएंगे, वो खुद ब खुद अंदर चला गया। अब टाइमिंग चेन को उतार कर, और ये रोलर रबड़ का जो सुराख होता है, ये रोलर रबड़ का बोल्ट है, और ये सुराख के बिल्कुल सामने ये बड़ा रूलर फिट करूंगा। ये सुराख बिल्कुल सामने आ गया और ये बड़ा रूलर फिट कर रहा हूं। आप देख सकते हैं रूलर रबड़ बोल्ट लगा लिया, और ये नॉर्मल टाइट कर रहा हूं इसको, फिर अच्छी तरह टाइट करूंगा। ये छोटा रूलर रबड़ है क्राउन लिफान का, और इसके जब भी आपने टाइमिंग चेन डलवानी है ये घोड़ा पत्ती लाजमी चेक करवानी है। अगर ये भी खराब हो तो ये टाइमिंग चेन बार बार डलवानी पड़ती है। ये बिल्कुल सही है, दुरुस्त है। अब इसको चेक कर लिया। अब ये देख सकते हैं ये छोटा रूलर रबड़ है, और ये छोटा रूलर रबड़ लगा लिया। आप देख सकते हैं ये टाइमिंग की गरारी है, और ये टाइमिंग गरारी इसके अंदर लगाकर देख सकते हैं ये टाइमिंग गरारी है, और ये गरारी इसके अंदर लगाऊंगा फिर फिट करूंगा। ये टाइमिंग गरारी फिट हो गई। आपको दिखाता हूँ इसकी कैसे टाइमिंग सेट करते हैं। ये मैग्नेट है, ये मैग्नेट का जो कट का निशान है और ये राड का कट का निशान है, ये बिल्कुल इसी तरह ये मैग्नेट इसके अंदर लगा लेना है। और ये टाइमिंग चेक करने के
एक मैग्नेट का तरीका होता है, ये टी जो मेरे हाथ से सामने बिल्कुल लिखा हुआ है, ये जो टी का निशान है, ये वाला जो निशान है कट का, इंजन का, ये इस पर चेक करेंगे, ये बिल्कुल सामने हो। और आप देख सकते हैं ये जो गोल दायरा बना हुआ है, ये गोल दायरा टाइमिंग का, ये जो कट बना हुआ है हेड का, ये बिल्कुल आमने सामने हो। आपको दिखाता हूँ, इसकी टाइमिंग आउट है। अब ये टाइमिंग इसके सामने ले आऊंगा, आपको दिखाता हूँ किस तरह ले आएंगे। अब ये टाइमिंग गरारी बाहर निकालने लगा हूँ। अब ये टाइमिंग गरारी बाहर निकाल ली है, ये गरारी लगाई है। अब इस निशान के ऊपर चेक कर रहा हूँ, ये थोड़ी सी नीचे हो गई है। अब इसको थोड़ी सी ऊपर फिर करेंगे। आप देख सकते हैं ये कहाँ थी और ये गोल दायरा किस निशान पर आ गया। अब इसको दोबारा बाहर निकालूंगा, ये बाहर निकाल लिया और अब एक निशान ऊपर उठा लिया। आप देख सकते हैं अब ये बिल्कुल निशान, ये निशान और ये निशान बिल्कुल आमने सामने है। अब ये बिल्कुल टाइमिंग बैठ गई है। ये टाइमिंग के जो बोल्ट हैं ये 2 होते हैं 8 नंबर के। ये पहले हाथ से लगाऊंगा, फिर 8 के TNL की मदद से ये टाइट होंगे। ये हाथ से लगा लिए, ये 8 के TNL की मदद से टाइट कर रहा हूँ टाइमिंग बोल्ट। ये टाइट कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं। अब ये दोनों बिल्कुल अच्छी तरह टाइट हो गए हैं और ये गोल डब्बी है, ये गोल डब्बी आप फिट करूंगा। ये गोल डब्बी है, आपको दिखाता हूँ किस तरह लगानी है। ये जो निशान बना हुआ है ये इस निशान के नीचे आएगा, ये जो निशान है इस निशान के ऊपर आएगा, इस निशान के बिल्कुल बराबर आएगा डी का जो निशान बना हुआ है। और आप देख सकते हैं ये किस तरह बिठाई है गोल डब्बी। ये उस तरफ आप देख सकते हैं, ये 10 के TNL की मदद से ये गोल डब्बी का बोल्ट टाइट कर रहा हूँ। ये गोल डब्बी टाइट कर लिया। अब रूलर का बोल्ट अच्छी तरह टाइट करने लगा हूँ, ये टाइट हो गया। अब ये मैग्नेट बाहर निकाल लिया। अब ये कपड़े की मदद से ये जिस जगह पर मैग्नेट प्लेट फिट करनी है उधर कपड़ा लगाऊंगा, आप देख सकते हैं। ये कपड़ा लगा लिया। ये टाइमिंग किल्ली है, ये टाइमिंग किल्ली इसके अंदर डालूंगा, आप देख सकते हैं ये डल गई है। और ये टाइमिंग स्प्रिंग है, ये जो गोल दायरे का निशान है ये ऊपर की तरफ लगेगा, आप देख सकते हैं। ये स्प्रिंग इसके अंदर लगा लिया, आप देख सकते हैं ये लगा रहा हूँ। ये नट स्प्रिंग के इस जगह पर लगाकर और अब हाथ से टाइट करूंगा 14 नंबर का। आप देख सकते हैं ये 14 की गोटी राड है और ये गोटी राड की मदद से नीचे वाला टाइमिंग का जो नट है किल्ली वाला ये टाइट कर रहा हूँ, ये टाइट हो गया। ये मैग्नेट प्लेट साफ कर ली थी, ये समझ बॉन्ड है, आप देख सकते हैं पावर बॉन्ड। ये छल्ले के ऊपर लगाकर फिर फिट करूंगा मैग्नेट प्लेट। ये लाजमी जरूरी लगाना होता है वरना यहाँ से लीकेज करेगा। ये मैग्नेट प्लेट के ऊपर सॉल्यूशन लगा लिया। ये सील है, ये सील के बाहर लगा रहा हूँ, इंशाल्लाह ये सील कभी नहीं फटेगी। और ये मैग्नेट प्लेट फिट कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं किस तरह फिट हो रही है। प्लेट बिठा रहा हूँ। ये मैग्नेट प्लेट बैठ गई है और ये जो रबड़ है मैग्नेट तापे के जो साथ टच होती है, अब इसको बिठा रहा हूँ, ये बैठ गई है। और अब ये वाली छोटी रबड़ ये बिठा रहा हूँ, आप देख सकते हैं किस तरह बिठा रहा हूँ। ये दोनों रबड़ें बैठ गई हैं। ये 4 मुँह 2 पेच हैं, ये ऊपर वाला जो पेच था वो लगा लिया और ये अब नीचे वाला लगा रहा हूँ, आप देख सकते हैं।
ये 4 मुंह पेचकस की मदद से टाइट होगा। अब इनको अच्छी तरह टाइट करेंगे और ये अच्छी तरह मैग्नेट प्लेट के जो पेच हैं वो टाइट हो गए हैं। ये मैग्नेट है, ये मैग्नेट साफ करके फिर फिट करूंगा। मेरे बाज़ मैकेनिक हजरात साफ नहीं करते, जिसकी वजह से ये मैग्नेट खराब हो जाता है। मैग्नेट फिट कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं ये वार्शल है, ये वार्शल इसके अंदर लगाई है और ये 14 नंबर का नट है। और ये मैग्नेट फिट कर लिया है, ये मैग्नेट का नट भी लगा लिया और ये मैग्नेट पत्ती है, ये मैग्नेट पत्ती लगाकर और ये 14 की गोटी राड है और ये मैग्नेट का नट 14 का टाइट कर रहा हूँ अच्छी तरह। ये टाइट हो गया और ये मैग्नेट पत्ती बाहर निकाल ली है। आज स्टार्ट करता हूँ, आपको दिखाता हूँ। इसकी अब आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो गई होगी। अब इसको स्टार्ट करने लगे हैं, आपको दिखाता हूँ इसका साउंड किस तरह बने। और आवाज़ बिल्कुल खामोश है, इंजन बिल्कुल खामोश हो गया। अब इसकी आवाज़ सुनिएगा। इसका स्टार्ट कर लिया इसको, आप देखें बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है। आप देख सकते हैं बिल्कुल इंजन खामोश हो गया। उम्मीद करता हूँ ये जो मैंने टाइमिंग चेन तब्दील किया है, वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपने चैनल को सब्सक्राइब करके मोहब्बत का सबूत देने। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, शुक्रिया।